वहीं से खोलना। देखिए दोबारा शुरू कर चल बीच में बोल देता डब्बा कैसे खुलेगा ये जैसे ही आप देख सकते हैं बबल रैप में पैक हो क्या है। खोलिए ब्लैक कलर के बॉक्स में ये आप देख सकते हैं डब्बे के अंदर डब्बा निकला है। ये सील हमने खोल दिया। खोलिए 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 उठा उठा आप देख सकते हैं फुल ब्लैक कलर में मंगाया मैंने। आप पीछे से कैमरा पे फोकस कर लो एक बार इसके। देख सकते हैं फ्लैश है कैमरा है। ये आगे से देख सकते हैं आप इसकी स्क्रीन कर्व है। साइड में 2 बटन दिए गए हैं एक वॉल्यूम के लिए एक लॉक के लिए। इस साइड भी एक बटन है। आगे सेंसर्स है माइक है नीचे चार्जिंग पोर्ट है स्पीकर है वाईफाई चार्जर है इसका। ओके वाईफाई चार्जर है। अंदर हमें और एसेसरीज दी गई हैं। चार्जर है ठीक है वाईफाई वाईफाई है ठीक है मोबाइल में पावर सॉकेट मोबाइल सॉकेट। ये हमें पिन दी गई है सिम पोर्ट ओपन करने के लिए। चार्जर चालू चालू बैटरी के अंदर होगी चालू करो। बैटरी इनविजिबल होगी। ये मैंने ऐसे ऑन करा फर्स्ट टाइम इसे। ओवरऑल काफ़ी अच्छा फ़ोन है। वेलकम स्टार्ट इंसर्ट सिम कास्ट कार्ड। वाईफाई चला ले सिम खोल दे। वाईफाई का पासवर्ड डालना पड़ेगा बाद में कर देते हैं इसको। नेक्स्ट एग्री टू ऑल नेक्स्ट नेक्स्ट जस्ट अ सेकेंड एंड नेक्स्ट सेटअप फेस रिकॉग्निशन नो थैंक यू बाद में कर लेंगे इसको। स्किप एनीवे क्रिएट अकाउंट साइनिंग स्किप स्किप सैमसंग क्लाउड सैमसंग स्विच स्किप फिनिश लेटर। ये मोबाइल ऑन हो चुका है आप देख सकते हैं। ओके बैक इसमें सैमसंग पे का इनबिल्ट वर्जन दे रखा है इन्होंने। सेकेंड
नो एप्लीकेशन फाउंड। ये हमने इसका मेन्यू खोल लिया है, सारी ऐप्स एक ही पेज पे आई हुई हैं, आप देख सकते हैं। सैमसंग की इनबिल्ट ऐप्स हैं। थैंक यू दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।